पाव भाजी से लेकर दाल चावल तक आज पूरा दिन बहुत ही यूनिक इंस्टेंट खाना ट्राई करते हैं। भाई मुझे नहीं पता था कि आजकल रोटियां भी पैकेट में आने लगी हैं। तो सबसे पहले ब्रेकफास्ट में मैंने ये इंस्टेंट दाल चावल ट्राई किए जो सिर्फ 10 मिनट में रेडी हो गए। भाई मुझे उम्मीद नहीं थी, लेकिन इसका टेस्ट घर वाले दाल चावल से काफी मिलता जुलता है। उसके बाद लंच के लिए भाजी के पैकेट को गर्म पानी में डिप करने के बाद 2 गर्मा गर्म रोटियां भी सेक ली। ये भाजी तो काफी स्पाइसी और टेस्टी है, लेकिन ये इंस्टेंट रोटियां ठीक ठाक ही थी। और फाइनली डिनर में इस पैकेट वाली दाल मखनी के साथ इंस्टेंट गार्लिक नान को भी रेडी कर लिया। भाई मुझे उम्मीद नहीं थी कि इंस्टेंट दाल मखनी और गार्लिक नान का कॉम्बिनेशन इतना कमाल का होगा।